शिवलिंग पर त्रिपुण लगाना है तो उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें और शिवलिंग पर त्रिपुण लगाएं, क्योंकि भगवान शिव हमेशा दक्षिण दिशा की ओर देखते हैं और अर्घ्य हमेशा उत्तर दिशा की ओर जाता है। वासुकी नाग पूर्व दिशा की ओर देखते हैं। उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें और भस्म या चंदन या अष्ट धातु का त्रिपुण भक्ति भाव से शिवलिंग पर लगाएं। इससे भगवान शिव की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी।